हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रेडमी 10 पावर के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना डिमोस कर यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फ़ोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आकर देखिए एडिशनल सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आपको देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको देखिए फर्स्ट ओपन दिया आता है जीबोर्ड वाला, तो आप क्लिक करिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए प्रेफरेंसेस पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।